Hi everyone, welcome to my YouTube channel। और गाइस, आज मैं आपको कुछ बहुत इम्पोर्टेंट दवा बताने वाला हूँ जो अक्सर करके सर्दी जुकाम के लिए, बुखार के लिए काम आता है। सर्दियों के मौसम में अक्सर करके जो है कुछ ना कुछ समस्याएं हर आदमी को होती रहती है और आदमी इन समस्याओं से जो है निपटने के लिए मेडिकल स्टोर या झोला छाप डॉक्टर से अक्सर करके 2 खुराक 4 खुराक दवा लेते हैं, जो कि खाते हैं और फ़ायदा नहीं होता है क्योंकि मेडिकल स्टोर वाले जेनेरिक जो है मोनोफोली दवा जो है दे के जो है काम चला देते हैं। 4 खुराक 6 खुराक जो है फ़ायदा भी नहीं मिलता है। तो आज मैं आपको कुछ अच्छे ब्रांड की दवा जो है बताऊँगा, जिससे कि आपकी सर्दी जुकाम खांसी बुखार में जल्द से जल्द रिलीफ देगी। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ओमी कैप्सूल के बारे में बताऊंगा। नॉर्मली यह गैस के लिए यूज़ की जाती है। इस कैप्सूल की जो है MRP इसे काफ़ी सस्ता मिल जाएगा, 61 रुपये MRP रहता है। इसको आप गैस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो है कॉलपॉल 650, ये भी काफ़ी सस्ती दवा है, आपको फीवर बुखार के लिए बढ़िया रिस्पॉन्स करेगी। और एंटीबायोटिक में बात करें तो महासिव 200, इसको हम एंटीबायोटिक के जो है रूप में यूज़ करते हैं। और एंटी एलर्जिक जो है टेबलेट एलहिस्टमोंट, ये भी काफ़ी जो है आपको सही रेट से बाज़ार से मिल जाएगा दवा। ऐसे इसका रिस्पॉन्स बहुत ही अच्छा है। और खांसी के लिए सिरप जो है अस्ताकाइंड आपको यूज़ करना है। वैसे ज़्यादातर जो है खांसी की सिर्फ आप सूखी या कफ वाली आ रही है, बलगम निकल रही है, तो उसके लिए आप डॉक्टर से संपर्क करके ही लें, लेकिन वैसे यूज़ कर सकते हैं इसको भी। और ये टैबलेट की बात करें तो ये वेटनिसोल टैबलेट जो है एक स्टेरॉइड मतलब मेडिसिन है, इसको भी यूज़ करते हैं इसी दवा के साथ। तो दोस्तों, अगर सर्दी जुकाम बुखार खांसी अगर आपको है तो आप जो है समय में से एक गोली लेके सुबह शाम आप जो है खा सकते हैं। इससे आपको जल्द से जल्द जो है सर्दी जुकाम बुखार खांसी में रिलीफ मिलेगा। और आपको ये दवा अच्छी कंपनी की है क्योंकि आपको अच्छे रेट में मिल जाएगा और आपको रिलीफ भी मिलेगा। तो दोस्तों, वैसे तो दवा आपको किसी भी दवा को जो है बिना डॉक्टर की सलाह से ना खाएं। थैंक यू, धन्यवाद।